بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما او كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پوری کائنات کے لیے معلم بنا کر بھیجا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم روئے زمین کے لوگوں کے لیے اخلاق کی تکمیل کرنے کے لیے دنیا میں تشریف لائے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے سے پہلے عربوں کی تعلیمی اور اخلاقی حالت انتہائی گری ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بندوں پر کروڑوں احسانات کیے، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے احسان کو کبھی جتاتے نہیں۔ یہ انسان کی اپنی عادتیں ہیں کہ کسی کے ساتھ نیکی کرتا ہے اور اس کو جتاتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہر انسان کے اوپر ہر لمحے میں کروڑوں احسانات کرتے ہیں لیکن جتاتے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر اپنے ایک احسان کو جتایا ہے، اور وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا جانا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر دنیا میں بھیجا، اور کچھ ذمہ داریاں آپ کے تحت اللہ تعالیٰ نے لگا دی۔ قرآن مجید کے چوتھے پارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قد من اللہ علی المؤمنین، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں پر بڑا احسان کیا۔ اذ بعث فیہم رسولا، جب اللہ تعالیٰ نے انہی لوگوں میں سے ایک رسول کو بھیجا۔ انسانوں میں سے، عربوں میں سے، اور عرب کے، قریش کے، انہی کے خاندان میں سے اللہ نے ایک نبی کو بھیجا۔ پھر اس نبی کی ذمہ داریوں کو اللہ تعالیٰ نے بتایا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اس نبی کی چار ذمہ داریاں ہیں۔ ایک، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں کو پڑھ پڑھ کر سنانا، اور دوسرا لوگوں کے گرے ہوئے اخلاق کو درست کرنا، لوگوں کے بگڑے ہوئے اخلاق کو درست کرنا، اور لوگوں کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دینا۔ یہ چار ذمہ داریاں دے کر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو دنیا کے اندر بھیجا۔ جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، اور جس علاقے کے اندر تشریف لائے، وہ علاقہ اپنے وقت میں جہالت کی انتہا کو پہنچا ہوا تھا۔ جزیرۃ العرب کا جو علاقہ تھا، یہ ساری دنیا سے کٹا ہوا علاقہ تھا۔ اس زمانے میں پوری دنیا میں دو بڑی حکومتیں تھیں جو سپر پاور کہلاتی تھی، ایک ایران کی حکومت اور دوسرے روم کی حکومت۔ قیصر روم، قیصر و کسریٰ کی حکومتیں ان حکومتوں کو کہا جاتا تھا۔ یہ دونوں حکومتیں مکہ پر حکومت کرنا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ مکہ کے رہنے والے یا جزیرۃ العرب کے رہنے والے تعلیم سے کوسوں دور، اخلاق اور انسانی سرحدوں سے بعید یہ لوگوں کی زندگیاں تھیں۔ صورت شکل سے تو وہ انسان نظر آتے تھے،
लेकिन अखलाक और किरदार के एतबार से उनमें इंसानियत की कोई रमक बाकी नहीं थी। इसीलिए उन्हीं जैसे इंसान दुनिया पर हुकूमत का ख्वाब सजाने वाले उन पर हुकूमत करना पसंद नहीं करते। अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे इलाके के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 50 साल पहले, चूँकि मक्का मुकर्रमा के अंदर काबतुल्ला था, सारी दुनिया के लोगों का मरकज, लोग दूर दूर से वहाँ पर आते थे, तो वहाँ पर लोग काफिले तिजारत के लिए भी आया करते थे। ताजिर लोग आकर वहाँ मक्का में कई एक बाज़ार लगते थे, जिनमें एक उकाज नामी बाज़ार बहुत मशहूर है। उस बाज़ार में लोग अपने अपने कारोबार को, अपने अपने सामान को बेचकर जाते थे। यही वो ज़माना था जिस ज़माने के अंदर शेर शायरी का बड़ा चलन था। अरबी शेर शायरी बहुत मशहूर थी। दूर दूर से बाहर के शुआरा आते और आकर वहाँ पर शेर शायरी करते और एक दूसरे पर सबकत लेकर जाते। चूँकि मक्का मुकर्रमा के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ख़ानदान था कुरैश, कई एक कबीले थे, कई एक ख़ानदान थे, उन सारे कबीलों और सारे ख़ानदानों में हमारे नबी का जो ख़ानदान था कुरैश, वो बहुत मशहूर ख़ानदान था और उसकी ज़बान भी बड़ी अच्छी थी। वो लोग दूर दूर सफ़र के लिए जाते, जहाँ कहीं की बोली उनको पसंद आती तो वो लोग उस जुमले को अपनी ज़बान में इस्तेमाल करते, अपने रोज़ाना की बोलचाल में इस्तेमाल करते। तो इस तरीके से कुरैश की जो ज़बान थी वो बड़ी अच्छी ज़बान थी। बाहर के भी जो शुआरा आते थे वो कुरैश की ज़बान में शेर शायरी करते थे। अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो नबी बनाकर भेजा और आप अपने कौम के दरमियान में बुलंद अखलाकी के साथ 40 साल मुकम्मल कर लिए, तो 40 साल के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाया। जैसा ही आपकी उम्र शरीफ का 41वां साल शुरू हुआ, आप 37 साल की उम्र से मक्का के करीब एक पहाड़ पर एक गार था, जिसे जबल नूर कहा जाता है, गार हिरा कहा जाता है। उस गार के अंदर आप तोशा लेकर जाते, दो दो चार चार दिन का, एक एक हफ्ते का सत्तू और पानी आपके तोशे में होता। रोज़ाना सत्तू थक लेते, पानी पी लेते, यही आपका खाना, यही आपका पीना, और वहाँ लंबे लंबे मुराकबे करते, अल्लाह तबारक व तआला से लौ लगाते, अल्लाह तबारक व तआला से राज़ो नियाज़ की बातें करते। कुछ करीब 4 साल का अरसा हमारे नबी ने तन्हाई की इबादतों में गुजारा, तब अल्लाह तबारक व तआला ने आपको नबी बनाया। जिब्रील अमीन आपके पास आए, कुरैश की जो ज़बान थी अरबी ज़बान, उसी ज़बान में जिब्रील अमीन ने हमारे नबी से कहा कि क़रा पढ़ो। हमारे नबी ने कहा मा अना बिक़ारी, मैं बाज़ाब्ता पढ़ा हुआ नहीं हूँ। ना आप किसी मकतब के पढ़े हुए थे, ना किसी उस्ताद के पास पढ़े हुए थे, क्योंकि तालीम का मक्का की सरजमीन में दूर दूर तक तसव्वुर ही नहीं था। हर तरफ जिहालत ही जिहालत थी, लोग उम्मी थे। माँ के पेट से आदमी जैसा अनपढ़ पैदा होता है, उम्मी पैदा होता है, लोग पूरी ज़िंदगी गुजार लेते उसी हालत में उनकी ज़िंदगी गुजरती। तो जब हमारे नबी से कहा गया कि पढ़ो, तो हमारे नबी ने कहा मा अना बिक़ारी, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ। फिर फरिश्ते ने आपको अपने करीब लिया, अपने सीने से लगाया, आपको दबाया। 3 मरतबा ऐसा करने के बाद आपकी ज़बान पर बोल जारी हो गए। फरिश्ते ने अल्लाह तबारक व तआला के पैगाम के तौर पर कुरान मजीद के 30वां पारे की सूरह अलक की 5 इब्तदाई आयतें अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जिब्रील अमीन के ज़रिए से पहुँचाई। इन 5 आयतों में अल्लाह तबारक व तआला ने लिखने और पढ़ने की तलकीन फरमाई, और इन 5 आयतों में अल्लाह तबारक व तआला ने कलम के ज़रिए से इल्म सीखने की फजीलत को बयान फरमाया। अल्लम बिल कलम, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को कलम के ज़रिए से इल्म दिया। अल्लम अल इंसान मा लम यअलम, और अल्लाह ताला आपको ऐसा इल्म देंगे जिस इल्म को आप जानते नहीं थे।
तो सबसे पहले उम्मत का रिश्ता तालीम से जोड़ा गया, इल्म से जोड़ा गया, क्योंकि दुनिया के अंदर कोई कौम उस वक्त तक तरक्की कर ही नहीं सकती जब तक कि कौम में इल्म ना आए। और जिस कौम के अंदर तालीम जितनी ज़्यादा होगी वो कौम दुनिया के अंदर तरक्की उतनी करेगी। तो अल्लाह ताला ने इस कौम का रिश्ता तालीम से जोड़ने के लिए जो सबसे पहली वही रूय ज़मीन पर उतारी वो इक़रा वाली वही थी, यानी पढ़ो, कलम के ज़रिए से लिखना सीखो और ऐसे ऐसे उलूम हासिल करो जिन उलूम को तुम नहीं जानते, क्योंकि इल्म इंसान की जीनत है। इल्म ऐसा खजाना है जो कभी ख़त्म नहीं होता, और इल्म ऐसी दौलत है जो कभी कम होने वाली नहीं। इल्म इंसान के लिए इज्जत और शराफत का नमूना है। इल्म से इंसान को इज्जत मिलती है, इंसान को वक़ार मिलता है, इल्म से आदमी की कदर व मंजिलत के अंदर इजाफा होता है, इल्म से इंसान का दिमाग रोशन होता है, चीज़ों को सोचने और समझने और हालात को परखने का मादा इल्म की रोशनी में आदमी को मिलता है। इल्म इंसान को दुनिया और आखिरत के अंदर नाकामियों से कामयाबी दिलाता है, और ज़बान से इंसान को नजात दिलाता है। इल्म जिंदगी है, जो लोग इल्म वाले होते हैं वो मरकर भी जिंदा होते हैं। आज अगर दुनिया इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को याद करती है, या सगिदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को याद करती है, या सगिदना पीरा नबी अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को अगर याद करती है, तो उनके इल्म की बुनियाद पर। सगिदना अब्दुल कादिर जिलानी कोई बड़े बादशाह नहीं थे, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कोई बड़े बादशाह या कोई बड़े पैसे वाले नहीं थे, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के पास दुनिया भर की दौलतें नहीं थी। अगर दुनिया उनको जानती है तो उनके इल्म की बुनियाद पर जानती। आज कई सौ साल का अरसा गुजर चुका, सदियां गुजर चुकी इन बुजुर्गों के दुनिया से जाकर, लेकिन आज भी उनका नाम ऐसा ही जिंदा है, गोया यूं लगता है जैसा कल की बात है। अभी अभी वो दुनिया से पर्दा फरमा गए। अल्लाह ताला ने सदियों के गुजरने के बावजूद उनके तज़किरों को ऐसा जिंदा कर दिया। क्यों? क्योंकि इल्म हयातुन, इल्म जिंदगी का सामान है। अल इल्म हिफ्ज़ुन, इल्म इंसान के लिए बचने का जरिया है। इल्म इंसान को बहुत सारी चीज़ों से बचाता है। मामूली दुनिया का इल्म ही आप ले लें, एक आदमी को ट्रैफिक के उसूल मालूम नहीं थे और उसने जाने अनजाने में सिग्नल तोड़ दिया और उसको बड़ा सा चालान लग गया, पैसे का नुकसान हुआ। लेकिन जब आदमी को पता चल गया कि ये लाल लाइट का मतलब ये है कि इसको क्रॉस कर नहीं जाना, इतनी सी बात आदमी को मालूम होने से फिर अगली दफ़ा आदमी सिग्नल नहीं तोड़ेगा, और जब सिग्नल नहीं तोड़ेगा तो उनका पैसा बर्बाद नहीं होगा, चालान नहीं लगेगा उसके ऊपर। तो जिस तरीके से दुनिया का इल्म भी, दुनिया की मालूमात भी इंसान को बहुत से घाटे से बचाती है, नुकसान से बचाती है, इसी तरीके से दीन का इल्म इंसान को दुनिया और आखिरत के घाटे और दुनिया और आखिरत के नुकसान से बचाता है। इल्म सबसे बड़ी शराफत है दुनिया के अंदर। इल्म से बड़ी शराफत दुनिया के अंदर कोई और नहीं। सगिदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह अपने वक्त के बड़े मुहद्दिस, बड़े फ़कीह और अपने वक्त के बड़े मुफस्सिर, कुरान की बारीकियों को जानने वाले, अहादीस के अल्फाज में छुपे हुए ख़जानों तक पहुँचने वाले और उसको वहाँ से ढूँढ कर ला कर उम्मत की रहबरी करने वाले, सगिदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कुरान मजीद की 500 आयतें और 600,000 हदीसों को सामने रखकर जो मसले मसाइल आपने बयान किए उनकी तादाद तकरीबन 17,00,000 से ज़ायद है। 17,00,000 से ज़ायद मसले मसाइल गोया उन्होंने एक हलवे के तौर पर बनाकर हमारे सामने रख दिया कि अपनी ज़िंदगियों को इसकी रोशनी में हल करो। चुनांचे एक दफ़ा वो एक रास्ते से गुजर रहे थे धोबी घाट से, वहाँ आपने एक औरत को देखा कि अपने बच्चे को लेकर कपड़े धुल रही है। सगीदना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की उस बच्चे पर नज़र पड़ी। आप उस बच्चे की माँ के पास गए जो कपड़े धो रही थी, आपने कहा कि अम्मा ये बच्चा मुझे दे दो। उसने कहा कि क्या करेंगे आप,
कहा कि मैं इस बच्चे को लिखना पढ़ना सिखाऊंगा। उसने कहा कि इस बच्चे से रोजाना मुझे 1 रुपया कमाई होती है, उस जमाने के 1 रुपये। तो सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि मैं तुमको रोजाना 2 रुपये दूंगा, तुम ये बच्चा मुझे दे दो। चुनांचे हजरत इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह उस बच्चे को लेकर अपने दरसगाह में लेकर गए, अपने क्लास रूम में उस बच्चे पर मेहनत की। कभी कभी उस बच्चे का नाम अबू यूसुफ था, जो आगे चलकर पूरी दुनिया में इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मशहूर, जो इल्म में सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के सबसे बड़े राजदार। तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे अपने शागिर्द से, जो एक धोबन का बेटा था, उनसे फरमाते थे कि अबू यूसुफ, आज तो तुम और तुम्हारी माँ अफसोस कर रहे हो कि रोजाना के 1 रुपये की कमाई से छुड़ाकर पढ़ने के लिए बिठा दिए। एक दौर ऐसा आएगा कि इस इल्म की बरकत से अल्लाह ताला तुमको बादशाह के साथ बिठाकर खाना खिलाएंगे। चुनांचे सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का दौर खत्म हो गया, आप दुनिया से पर्दा फरमा गए। वो जमाना ऐसा था जिस जमाने में हारून रशीद बादशाह की हुकूमत थी, और हारून रशीद बादशाह के जमाने में पूरी इस्लामी गवर्नमेंट में सैयदना इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह चीफ जस्टिस थे, सुप्रीम कोर्ट के जज थे, काजीउल कुज़ात थे। चुनाचे रोजाना दोपहर का लंच इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह का वक्त के बादशाह के साथ होता। एक दफ़ा इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह के आंखों में आंसू आ गए, बादशाह के साथ जब बैठकर खाने लगे तो रोने लगे। बादशाह ने कहा कि हजरत क्या बात है, आप क्यों रो रहे हैं? हजरत ने कहा कि आज मुझे मेरे उस्ताद मोहतरम की बात याद आ गई, आज से 40-50 साल पहले मेरे उस्ताद मोहतरम ने मुझसे कहा था कि अबू यूसुफ, आज तो तुमको और तुम्हारी माँ को तकलीफ हो रही है कि मैं रोजाना के 1 रुपये का इनकम छुड़ा रहा हूँ, कल एक दौर ऐसा आएगा जब इल्म की बरकत से अल्लाह ताला तुमको वक्त के बादशाह के साथ बिठा करके लाएंगे। आज देखने के लिए मेरे उस्ताद मोहतरम दुनिया में तो जिंदा नहीं है, लेकिन उनकी कही हुई बात आज 100% सच्ची है। मुझे मेरे उस्ताद की बात याद आ गई तो मेरे आंखों में आंसू आ गए। अल इल्म शर्फ अफजल शर्फ इल्म, सबसे बेहतरीन करामत है। अल इल्म ला यंतही, इल्म कभी खत्म नहीं होता। और अल इल्म कंजुन, इल्म एक खजाना है, कीमती खजाना। और अल इल्म मुनीतुल जहल, इल्म से जहालत की तारीखी खत्म होती है। और इल्म से इल्म का और अक्लमंदी का नूर रोशन होता है। अल इल्म मुहयिन नफ, इल्म मुर्दा दिलों को जिंदगी अता करता है। और जहालत से इंसानों के जिंदा दिल भी मुर्दे होते हैं। अल इल्म हाकिमुन, इल्म हुकूमत करता है। और जहालतें लोगों को गुलाम बनाती। अल इल्म खैरु मिनल माल, इल्म माल से ज्यादा बेहतर है। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते थे, रज़ीना क़िस्मतल जब्बारी फीना, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे हक में जो फैसला कर दिया हम उससे अग्री हैं। क्यों? लना इल्मुन वलिल जुहाली मालू, अल्लाह ने हमें इल्म दिया और जाहिलों को माल दिया। फइन्नल माल यफनी अन करीबिन, माल एक दिन खत्म हो जाएगा। व इन्नल इल्म बाकिन ला यज़ालू, इल्म हमेशा बाकी रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर इल्म के बारे में फरमाया, यरफ़ुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना उतुल इल्म दरजात, मुसलमानों में ईमान वालों में। एक तो अल्लाह तबारक व तआला ईमान वालों के दर्जों को बढ़ाते हैं, और फिर ईमान वालों में अल्लाह तबारक व तआला इल्म वालों के दर्जों को बढ़ाते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, इल्म और जहालत बराबर नहीं हो सकते, एक आलिम और एक जाहिल बराबर नहीं हो सकते। हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमूना वल्लज़ीना ला यअलमून, क्योंकि जो लोग इल्म हासिल करने वाले हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इल्म हासिल करने वालों के लिए कायनात की हर मखलूक दुआ देती है उन्हें, यहाँ तक के चूटियाँ अपने बिलों के अंदर, मछलियाँ पानी के अंदर, समंदर में पानी में, समंदर के पानी में इल्म हासिल करने वालों को दुआ देती।
और जो लोग दीन का इल्म हासिल करने के लिए निकलते हैं, फरिश्ते उनके कदमों के नीचे पर बिछा देते हैं। वो लोग फरिश्तों के पैरों पर चल कर जाते हैं दीन का इल्म हासिल करना। क्यों? क्योंकि ये इल्म इंसान को अलीम यानी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात से मिलाता है। चुनाचे जब पहली वही आई इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला काम अपनी कौम को इल्म बांटने का अपने काम किया। चुनाचे मक्का मुकर्रमा के अंदर हमारे नबी ने सबसे पहले एक मकतब कायम किया जिसे मकतब दार अरकम कहा जाता है। हजरत अरकम बिन अरकम के मकान में आपने सहाबा को पढ़ाना शुरू किया। मामूली से सहाबा थे, मुख्तसर से सहाबा, और उनमें भी अक्सर सहाबा की तादाद गरीबों की थी या गुलामों की थी। आपने उन गरीबों को और उन गुलामों को तराशना शुरू किया और इल्म का, दीन का इल्म देकर आपने उनको कीमती चमकता दमकता हीरा बनाया। दार अरकम में आपने कुछ दिन तालीम दी। फिर उसके बाद सय्यदना खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा का जो मकान था जिसका नाम दाबुल हुजर था, अल्लाह के नबी ने वहाँ लोगों को दीन का इल्म सिखाया। जब आपकी तबलीग बढ़ती गई, आपका हलका वसी होता गया, लोग आपकी मुबारक तालीमात को कबूल कर कर दीन इस्लाम में दाखिल होने लगे, तो मक्का के काफिरों ने मशवरा किया और मशवरा कर कर अल्लाह के नबी का सोशल बाइकाट किया और अल्लाह के नबी के साथ साथ आपके पूरे खानदान का, जो लोग मुसलमान थे उनका भी और जो लोग अब तक मुसलमान नहीं बने थे लेकिन अल्लाह के नबी के मददगार और हिमायती थे, मक्का के सारे काफिरों ने सारे कबीले कुरैश का सोशल बाइकाट किया। और ख्वाजा अबू तालिब के नाम से एक घाटी थी जिसे शाब अबी तालिब कहा जाता है, वहाँ 3 साल तक अल्लाह के नबी, आपके मानने वाले और आपके सारे खानदान वालों से लोगों का मिलना जुलना बंद कर दिया गया। किसी किस्म की कोई मुलाकात नहीं, कोई किसी किस्म का कारोबार नहीं कर सकता, किसी किस्म की कोई चीज़ लेन देन नहीं कर सकते, यहाँ तक कि उन लोगों के लिए खाना मुश्किल हो गया, खाने के लाले पड़ गए। सहाबा फरमाते हैं कि उस घाटी के अंदर जो दरख्त थे, हरे दरख्त या बबूल के कांटियों के दरख्त, हम उनके पत्ते खाकर अपने दिन रात गुजारा करते। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के एक भांजे थे, वो रात की तारीकी में आते, आटे के पेड़े बनाकर दूर ठहरकर उस घाटी में फेंकते। सुबह की रोशनी में सहाबा उन आटों के पेड़ों को चुन चुन कर उठाकर उसकी मिट्टी को साफ कर कर खा लेते। 3 साल तक ऐसे कैदोमन के अंदर उन्होंने जिंदगी गुजारी। लेकिन इन 3 सालों के अंदर हमारे नबी ने लोगों को दीन का इल्म देना बंद नहीं किया। 3 साल तक हमारे नबी वहाँ जिब्रील अमीन आते, आपको वही लेकर जाते, जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आपको तालीमात मिलती वहाँ मौजूद लोगों को हमारे नबी सिखाते। जब दायरा और वसी हुआ, हल्का वसी हुआ और ये इस्लाम मक्का के बाहर जाने लगा, यहाँ तक कि मदीना से बैत उबै उला के अंदर चंद सहाबा आकर अल्लाह के नबी के हाथों पर बैत कर गए और उन सहाबा ने अल्लाह के नबी से कहा कि या रसूलल्लाह, मदीना के लिए एक मुअल्लिम को भेज दीजिए, एक उस्ताद को भेज दीजिए ताकि वो हमको पढ़ाए। तो अल्लाह के नबी ने एक सहाबी हजरत मुसाब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा। ये मुसाब बिन उमैर वो सहाबी थे, बड़े मालदार सहाबी, बड़े बिजनेसमैन, घराने से ताल्लुक रखने वाले सहाबी। इनके ईमान कबूल करने से पहले का हाल ये था कि ये रोजाना 200 रुपये का जोड़ा, उस जमाने के 200 रुपये का जोड़ा रोजाना एक जोड़ा पहनते और ऐसी खुशबू लगाते थे कि मक्का की हर लड़की चाहती थी कि मैं उसकी बीवी बन जाऊं, वो मेरा शौहर या वो मेरा आशिक बन जाए। हर कोई उनसे मिलने का ख्वाहिशमंद होता। वो जिस गली से गुजर जाते सारा सारा दिन उस गली के अंदर खुशबू महकती। लेकिन सय्यदना मुसाब बिन उमैर जब मुसलमान बने, घर वालों ने उनका बायकॉट किया, उनको अपने घर से बेदखल किया, अपनी प्रॉपर्टी से उनको बेदखल किया। सहाबा कहते हैं कि फिर हजरत मुसाब बिन उमैर के ऊपर ऐसा भी दौर आया कि एक टाट ले लेते, अपने कांधे पीठ के ऊपर से कांधे पर डालते और एक बबूल के दरख्त का कांटा लेकर उसी को कांटा बनाकर अटका लेते।
ये सज्जना मुसाब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु का इस्लाम के बाद लिबास था। चुनांचे मक्का के जब कबल लोग आए, उन्होंने कहा कि या रसूलल्लाह, हमें तालीम देने के लिए एक मुअल्लिम को भेजिए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुसाब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को भेजा। हजरत मुसाब बिन उमैर गए हजरत असाद बिन जुरारा के मकान में, वहाँ मदीना में उन्होंने मकतब कायम किया, वहाँ बच्चों को पढ़ाना शुरू किया। हजरत मुसाब बिन उमैर की मेहनतों से मदीना में दो मशहूर अंसार के कबीले थे, एक औस और एक खजरज। कबीले औस के जो सरदार थे हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये बड़े पावरफुल आदमी और मदीना के मशहूर लीडर थे, सारा मदीना इनको फॉलो करता था। हजरत मुसाब बिन उमैर की मेहनतों से, उनकी तबलीग से हजरत साद बिन मुआज मुसलमान हो गए। जिस दिन हजरत साद बिन मुआज मुसलमान हुए और जाकर अपने कबीले में ऐलान किया, मदीना में ऐलान किया, तो मदीना के अंदर बेशतर कबाइल और बहुत सारे लोगों ने हजरत साद बिन मुआज के ऊपर भरोसा कर ईमान कबूल किया। अल्लाह के नबी के मदीना आने से पहले पहले अल्लाह तबारक व तआला ने मदीना में ये माहौल बनाया। ये बरकत कहाँ से फैली थी? ये बरकत हजरत मुसाब बिन उमैर के नतीजे में और हजरत असाद बिन जुरारा के घर में जो मदरसा कायम किया गया था, उसकी बरकत थी कि अल्लाह के नबी के कदम मुबारक मदीना में पड़ने से पहले मदीना के अंदर इस्लाम का दरख्त फलने फूलने लगा। फिर बैत उकबा सानिया में बड़ी तादाद में सहाबा मक्का गए, जाकर अल्लाह के नबी से सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह, आप मदीना तशरीफ लाइए, हम आपका साथ देने के लिए तैयार हैं। अल्लाह के नबी ने उनकी दावत को एक्सेप्ट किया। फिर नबूवत के 13 साल अल्लाह के नबी ने मक्का से मदीना हिजरत की। आप मदीना तशरीफ लाए, मदीना के अंदर आकर अल्लाह के नबी ने सबसे पहले सजदना अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के मकान में क़याम किया। हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के मकान में जितना अर्सा अल्लाह के नबी रहे, रोजाना सुबह से शाम तक आपका एक ही काम था और वो था लोगों को इल्म की दौलत बांटना। चुनांचे जब मस्जिद नबवी के लिए जमीन दी गई और बाज़ाब्ता मस्जिद नबवी बनाई गई, अल्लाह के नबी ने मस्जिद नबवी के सामने एक चबूतरा बनाया जिसे सुरफा का चबूतरा कहा जाता है। ये इस्लाम की तारीख का बाज़ाब्ता पहला मदरसा था, मदरसे सुफा उसे कहा जाता है, और उस मदरसे के पढ़ने वालों को अस्हाबे सुफा कहा जाता है, जहाँ के स्टूडेंट्स की तादाद 400 के करीब थी। और ये भी लिखा हुआ है कि मदीना से बाहर से जो लोग दीन का इल्म सीखने के लिए आते थे, उनके लिए वो सुफा नामी मदरसा था। और उस मदरसे के जो नाज़िम थे, उस मदरसे के जो मुहतमिम थे, वो सैयदना मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। बाज़ाब्ता इन्हीं टाइम 70-80 सहाबा वहीं पड़े हुए रहते और सुबह से शाम तक उन सहाबा का एक ही काम होता कि अल्लाह के नबी से इल्म सीखना। सहाबा इकराम कहते हैं कि हमको लिखना पढ़ना नहीं आता था, जब लिखना पढ़ना सहाबा ने सीखा तो बाज़ाब्ता उस जमाने में इतने गरीब थे सहाबा कि ना कलम का इंतज़ाम कर सकते थे और ना कापी का या पेपर का इंतज़ाम कर सकते। तो सहाबा इकराम क्या करते, लकड़ी ले लेते और अपने थूक के जरिए हड्डियों पर लिख लेते, अपने थूक के जरिए से हड्डी पर लिखते और उसके ऊपर मिट्टी डाल देते। इस तरीके से उन्होंने लिखना पढ़ना सीखा, या अपनी हथेली के ऊपर अपने थूक से लिखते थे, उसके ऊपर वो रेगिस्तानी मिट्टी बिल्कुल आटे के माने वो मिट्टी डाल देते, अपने थूक से अलिफ लिखते, उस कच्चे पन के ऊपर मिट्टी डाल देते तो अलिफ का निशान बन जाता। इस तरीके से सहाबा इकराम अपने हथेलियों पर लिखकर, हड्डियों पर लिख लिखकर सहाबा इकराम ने अपने सीनों के अंदर दीन का इल्म महफूज किया। यही वजह है कि वो जो 400 सहाबा इकराम जो सुफा के मदरसे पर पड़े हुए रहते थे, जिनको खाने के लिए कोई चीज़ मुयस्सर नहीं, जिनमें एक मशहूर सहाबी हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु थे, वो खुद अपना वाकया बयान करते हैं कि कई कई दिन गुजर जाते खाने के लिए कोई चीज़ नहीं मिलती। सुफा चबूतरा से अल्लाह के नबी के मिंबर के पास चले जाते और भूख की वजह से अपने चेहरे को जमीन पर डालकर लेते रहते। कुछ कोई लोग आते आकर हजरत अबू हुरैरा की गर्दन पर पैर रखते
और पैर रखकर ये कहते हैं कि अबू हुरैरा क्या बात है, तुझे मिर्गी की बीमारी हो गई है जो जमीन चाट रहा है। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि मुझे मिर्गी की कोई बीमारी नहीं और ना ही कोई दूसरी बीमारी थी। हाल हमारा ये था कि कई कई दिन गुजर जाते थे, खाने के लिए कोई चीज़ मुयस्सर नहीं होती, भूख की वजह से हमारी ये हालत बन गई। जब सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में फुतूहात का दौर शुरू हुआ, ईरान फतह हुआ, रोम फतह हुआ, अपने वक्त की सुपर पावर ताकतें इस्लाम और मुसलमानों के ठोकरों में आई, और माल गनीमत में हजरत अबू हुरैरा को रेशम का कपड़ा मिला। रेशम उस जमाने का सबसे कीमती कपड़ा था। हजरत अबू हुरैरा रेशम के कपड़े से नाक साफ करते थे। एक दफा नाक साफ करने लगे और कहने लगे, ओ हो अबू हुरैरा, वो दिन याद है जिस दिन तू भूख की वजह से मिंबर रसूल के पास पड़ा हुआ रहता था, लोग तेरी गर्दन के ऊपर पैर रखकर ये कहते कि अबू हुरैरा तो मिर्गी की बीमारी हो गई, हालांकि तुझे मिर्गी की बीमारी नहीं थी। आज अल्लाह तबारक व तआला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल में, उनके लाए हुए दीन के तुफैल में, उनके सिखाए हुए इल्म के नतीजे में, अबू हुरैरा आज अल्लाह ने तेरा मर्तबा इतना बुलंद किया और अल्लाह ने तुझे इतनी इज्जत दी कि आज रेशम के कपड़े से तू नाक साफ कर रहा है। बहरहाल वो जो सुफा का मदरसा था, अल्लाह के नबी ने तालीम के लिए वो मदरसा कायम किया। अल्लामा बिलासरी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी के ज़माने में मदीना में मस्जिद नबवी के अलावा और अलग अलग 9 मस्जिदें थीं। उन मस्जिदों के अंदर बच्चों के पढ़ने पढ़ाने का काम होता था। जब इस्लाम की पहली जंग हुई, जंग बदर, उस जंग बदर के अंदर बहुत सारे कुफार मारे गए और बहुत सारे कैद कर बेड़ियों में जकेड़ कर मदीना लाए गए। तो उस जमाने में जंगों का ये उसूल होता था कि जब एक कौम दूसरी कौम को जगहों में गिरफ्तार कर लेती तो उस कौम के पैसे वाले लोग आकर कुछ जिजिया या टैक्स देकर, पैसे बनकर या कोई चालान देकर अपने लोगों को रिहा कर लेकर जाते। जब अल्लाह के नबी ने जंग बदर के अंदर 70 कुफार मक्का को आपने कैद किया, तो उन 70 कुफार मक्का में जिन लोगों के रिश्तेदार पैसे वाले थे, वो तो आए, आकर उन्होंने पैसे देकर अपने लोगों को छुड़ा लिया, लेकिन जो लोग गरीब थे मक्का के काफिरों के अंदर, अल्लाह के नबी ने सोचा, देखा आपने कि मदीना की गलियों में सहाबा के बच्चे, मासूम बच्चे गलियों में खेल कूद कर अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं। आपने ऐसा दिमाग लगाया जो शायद दुनिया के फातिहीन में किसी ने कभी ऐसा दिमाग इस्तेमाल नहीं किया होगा। अल्लाह के नबी ने वो जो मक्का से कैद कर, जंगे बदर से कैद कर लाए गए जो काफिर थे, लिखना पढ़ना जानते थे, अल्लाह के नबी ने उन्हें अपने पास बुलाया, बुलाकर कहा कि तुमको आज़ादी दिलाने के लिए कोई चीज़ है तुम्हारे पास? उन्होंने कहा कि हमारे पास कोई चीज़ नहीं। अल्लाह के नबी ने कहा, अच्छा चलो, तुम्हारी आज़ादी के लिए मैं एक शर्त रखता हूँ। मदीना के जो बच्चे गलियों में खेल कूद रहे हैं, तुम उनको लिखना पढ़ना सिखा दो, बदले में मैं तुमको आज़ाद कर दूंगा। चुनांचे बाजार का अग्रीमेंट हुआ और उन कैदियों से जो अब तक मुसलमान नहीं थे, काफिर थे, अल्लाह के नबी ने काफिरों से सहाबाए किराम के बच्चों को लिखना पढ़ना सीखने पर मामूर किया। उन्हीं में एक सहाबी हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे। हजरत ज़ैद बिन साबित ने जंग बदर के कुफार कैदियों से लिखना पढ़ना सीखा और उन्होंने लिखने पढ़ने में इतनी महारत पैदा कर ली कि बाद में अल्लाह के नबी ने हजरत ज़ैद बिन साबित को वही लिखने वाले सहाबा की जमात में शामिल कर लिया। जब जब भी जिब्रील अमीन वही लेकर आते, अल्लाह के नबी चंद सहाबा जो अवेलेबल होते उनको बुलाकर उसको लिखा देते थे। हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्हीं से पढ़े थे। फिर अल्लाह के नबी ने जब दावत का सिलसिला, तबलीग का सिलसिला जब आम होने लगा, तो आपने चाहा कि दूर दूर इलाकों के अंदर जो हुकूमतें हैं वहाँ के लीडरों को, वहाँ के बादशाहों को खुतूत लिखना चाहिए। बहुत सारे अग्रीमेंट भी होते थे और ये अग्रीमेंट यहूदियों से होते थे, क्योंकि सहाबा में कोई लिखना पढ़ना नहीं जानता था, या वो दूर इलाके के जो लोग थे उनकी ज़बान डिफरेंट थी, कोई इब्रानी जुबान का जानने वाला, कोई इबिती जुबान का जानने वाला, कोई मसरी जबान का जानने वाला, कोई सुरियानी जबान का जानने वाला। अल्लाह के नबी ने हजरत ज़ैद बिन साबित से कहा कि एक काम करो, उनकी जो तमाम जबान है वो तुम सीख लो,
क्योंकि ये लोग हमारे अग्रीमेंट बनाते हैं, हम तो जानते नहीं कि वो क्या लिख रहे हैं, वो अपनी तरफ से कुछ कमी ज्यादा भी कर देंगे तो मसाइल बिगड़ जाएंगे। चुनांचे किताबों में लिखा हुआ है, हजरत ज़ैद बिन साबित ने यहूदियों के पास जाकर सिर्फ 17 दिन में दो बड़ी बड़ी जबानें, इब्रानी और सुरियानी जबानें हजरत ज़ैद बिन साबित ने सीखी। यहीं से ये पता चला, जो लोग ये एतराज करते हैं कि उलमा सिर्फ दीन का इल्म सीखने को कहते हैं, दुनिया का इल्म सीखने को नहीं कहते, बिल्कुल सरासर झूठ बात है, गलत बात है। अल्लाह के नबी ने अपने सहाबा इकराम को दूसरे लोगों के मजहब का इल्म सीखने की तालीम दी थी, बाज़ाब्ता अल्लाह के नबी बताते थे वो चीज़ें। हजरत ज़ैद बिन साबित ने उसको सीखा, फिर मदीना के अंदर उन्होंने सेंटर कायम कर मदीना के बच्चों को सिखाया, फिर अल्लाह के नबी ने नौजवानों के लिए मस्जिद नबवी में एक मदरसा कायम किया। जो लोग कमाई करने के लिए जाते थे, सीखने के लिए वक्त नहीं देते थे, उनके दरमियान में बारियां मुतय्यन कर दी। अल्लाह के नबी ने मक्का से आने वाले और मदीना के एक एक सहाबी की आपने जोड़ी बना दी, मुआहात का रिश्ता कायम कर दिया, भाई भाई बना दिया। अब इन दो भाइयों के दरमियान में ये बारी मुतय्यन थी कि एक दिन ये कमाएंगे और ये आकर पढ़ेंगे, दूसरे दिन ये कमाने जाएगा और ये आकर पढ़ेगा। इस तरीके से आज जो पढ़ रहा है वो कमाने वाले भाई को सिखा देता था, और जो कमा रहा है वो अपनी कमाई का कुछ हिस्सा इसको दे देता था ताकि ये भी पले और इसके बीवी बच्चे भी पले, और दूसरे दिन ये कमाने जाता था और कमाकर उस भाई को देता था और वो आकर यहाँ पढ़ता था और ये अपने भाई को इल्म सिखाता, और ये सारे लोग जाकर अपने घर में अपने बीवी बच्चों को सिखाते। इसी पर बस नहीं, औरतें अल्लाह के नबी के पास आई और आकर कहने लगी कि या रसूल अल्लाह, हम औरतें हैं, हम आपके पास बार बार आ नहीं सकते, सीख नहीं सकते, इसीलिए हमारे लिए आप एक दिन मुतय्यन कर दीजिए। चुनांचे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वीकली वन टाइम, हफ्ते में एक दिन औरतों के लिए आपने मुतय्यन कर दिया। औरतें अपने घरों से मस्जिद नबवी में आती और आकर अल्लाह के नबी से सीख कर जाती, लेकिन नबी मर्द थे, औरतें औरतें थी। बहुत सारी ऐसी बातें हो जाती है जो औरतें बराह रास्त किसी मर्द से कर नहीं सकती। ऐसे मसाइल अल्लाह के नबी ने जो बहुत सारी शादियां की थी उसका मकसद भी ये था कि इन बीवियों के जरिए से औरतों में दीन का इल्म बांटना। अभी औरतें जो सीक्रेट मसाइल होते वो अल्लाह के नबी की बीवियों से सीखती। इस तरीके से अल्लाह के नबी ने दुनिया को इल्म की दौलत दी, सहाबा किराम ये इल्म की शमा को लेकर सारी कायनात के अंदर फैल गए। उनके बच्चों को मालूम था कि इल्म के जरिए से किन चीज़ों को करना है और किन चीज़ों को नहीं करना है। आज उम्मत का इल्म से रिश्ता नाता टूट गया, आज ये उम्मत परले दर्जे की फिक्री इर्तिदाद का शिकार है। आज स्कूलों में पढ़ने वाले, कॉलेजों में पढ़ने वाले हमारे बच्चे और बच्चियों की हालत देख ले आप, वो पैदा तो मुसलमान घरानों में हो रहे हैं, इस्लाम की गोदों में उनकी परवरिश हो रही है, उनके कानों में अजान और इकामतें कही जा रही है, लेकिन आज उनका हाल ये है, दशहरा चल रहा है, बहुत से वीडियो आ रहे हैं जिसको देखकर दिल ठंडी हुआ जा रहा है। उम्मत का दर्द रखने वाले फिक्रमंद दानिश्वर बेचैन हैं इस मसाइल को लेकर कि हमारी बच्चियां स्कूलों में जाकर, कॉलेजों में जाकर बदगम्मा जैसे त्यौहार के अंदर नाच रही है, गा रही है। आज माँ बाप ने तालीम के नाम पर बच्चों को आज़ाद छोड़ा, कोई निगरानी उनकी नहीं की, उनके सामने खुदा और उसके रसूल का कोई तारुफ नहीं कराया, और आज हमारे बच्चे जाकर शिरकिया रसूमात का हिस्सा बनकर अपने दीन और ईमान का सौदा कर उसके ऊपर मजीद फख्र कर रहे हैं, उसके ऊपर फख्र कर रहे हैं। बसंत पंचमी का जमाना आता है तो मुसलमान घराने का बाप पतंग लाकर अपने बच्चों को देता है, अभी होली आएगी तो हमारे बाप अपने बच्चों को कलर लाकर देंगे, पटाखे लाकर देंगे। मुसलमान घरानों में बाप अपने बच्चों की काफिराना मुल्हिदाना माहौल में तरबियत कर रहे हैं, जिसका नतीजा ये हो रहा है कि बड़ी तेजी से उम्मत के अंदर फिक्री इर्तदाद पनप रहा है। अगर इसको बरवक्त कंट्रोल में किया गया तो एक लावा ऐसा फटेगा कि करोड़ों की तादाद में मुसलमान घरानों में काफिर पैदा होंगे,
पैदा हो चुके हैं। वसीम रजवी कौन है? कुरान के ऊपर इतराज करने वाला। तस्लीमा नसरीन कौन है? नबी की शान में गुस्ताखी करने वाली। सलमान रुश्दी कौन था? नबी की शान में गुस्ताखी करने वाला। ये सब वही थे जो मुसलमान घरानों में पैदा हुए थे, लेकिन बदकिस्मती से उनके माँ बाप ने उनको दीन का इल्म नहीं दिया, मकतब की तालीम नहीं दिलाई, मदरसों की तालीम नहीं दिलाई, खुदा और उसके रसूल का उनके सामने तआवुद नहीं करवाया। हम इस मुल्क के अंदर रहते हैं, बरादराने वतन से अगर ताल्लुकात है तो मजहब की दरमियान में एक सरहद है। किसी को इस बात की इजाजत नहीं है कि वो अपने मजहब का सौदा करे। आप सबके साथ मोहब्बत और भाईचारे के साथ रहे, मुल्क की तरक्की के लिए कांधे से कांधा मिलाकर रहे, लेकिन एक बात याद रखें कि आप मुसलमान हैं। आपका मजहब आपको चंद चीजों की कैदोबंद की सहूबतें देता है, पाबंदियां देता है, आपको उसको फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप उस पर अमल नहीं करेंगे तो फिर ये जो दीन और ईमान से हमारा रिश्ता है, बहुत जल्द ये हमारा रिश्ता खत्म हो जाएगा। और याद रखें, हम मुसलमान गरीब सही, काले सही और पिछड़े तबकात से ताल्लुक रखने वाले सही, लेकिन हमारी सबसे बड़ी दौलत, हमारा सबसे बड़ा सरमाया ये ईमान की दौलत है। ये सलामत रहेगी तो सब कुछ बाकी रहेगा, अगर ये बिगड़ जाएगी तो फिर दुनिया की जिंदगी के अंदर भी खसारा हमारे हाथ लगेगा, आखिरत की जिंदगी तो तबाह होने वाली है। इसलिए हम सबको अपने बच्चों के बारे में, अपनी औलाद के बारे में, अपनी बच्चियों के बारे में फिक्र करने की जरूरत है। मुआशरे के एक एक आदमी को, मुआशरे के एक एक बच्चा और बच्ची के दीन और ईमान और उनके अकायद की दुरुस्तगी के बारे में फिक्र कर सर जोड़ कर बैठने की और बेहतरीन लाए अमल बनाने की जरूरत है। अगर हम बर वक्त इस तरफ तवज्जो नहीं देंगे, जब जब भी हमारी तवज्जो जाएगी, कहीं ऐसा ना हो कि हम अपने आप को माफ ना करें ये कहते हुए कि बहुत देर हो चुकी, बात बहुत आगे बढ़ चुकी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको फितरत सलीमा और अक्ल सहीहा नसीब फरमाए और उम्मत के नौनिहालों की, क़यामत तक आने वाले हमारे बच्चों के दीन और ईमान की हिफाजत की अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।